तो दोस्तों ये गाड़ी का जो प्रॉब्लम है वो पहले एक बार देख लीजिए। आई होप कि ये प्रॉब्लम हो, क्योंकि ये सम टाइम प्रॉब्लम है। कभी गाड़ी स्टार्ट हो जाता है और कभी कभी गाड़ी स्टार्ट नहीं भी होता है। तो ये आरपीएम मीटर जो है वो मैक्सिमम टाइम क्या होता है कि अचानक से ये 2-3 हज़ार क्रॉस करता है। मतलब आरपीएम फ्लैक्चुएशन तो है ही। तो आरपीएम मीटर में ही कस्टमर का मेन कंसर्न है कि आरपीएम मीटर सही से नहीं काम करता है। तो चलिए इसको एक बार स्टार्ट करके देखते हैं। अभी देखिए जैसे कि मेरा ये गाड़ी स्टार्ट हो गया बिल्कुल नॉर्मली। तो इसमें एक्सीलरेशन दे रहा है, ये बिल्कुल सही से काम कर रहा है। अब जब इस गाड़ी में सेम ये प्रॉब्लम होगा, तो अभी तो मुझे ये प्रॉब्लम नहीं मिला, बिल्कुल नॉर्मल है। और गाड़ी में देखिए कुछ कंसर्न भी नहीं है, बिल्कुल आरपीएम सही से एकदम अप डाउन हो रहा है। तो ये सही है अभी। और इस कंडीशन में ये अभी बिल्कुल मेरा नॉर्मल कंडीशन में है आरपीएम। और यहाँ पे हीट मीटर भी आप देख सकते हैं, ये कंडीशन सही है। तो जब प्रॉब्लम होता है, क्योंकि प्रॉब्लम है, कस्टमर ने जब कहा है कि इसमें प्रॉब्लम हो रहा है, यही देखिए बंद हो गया गाड़ी। अब देखिए मैंने सिर्फ दरवाजा को खोल के ये डोर ग्लास को मतलब ऑफ किया साउंड की वजह से। तो मैं ये फिर गाड़ी को क्रैंक कर रहा हूँ अभी। ये देखिए अभी मेरा गाड़ी तो बिल्कुल स्टार्ट है, लेकिन देखिए आरपीएम नहीं चल रहा है, ये आरपीएम नहीं काम कर रहा है। ठीक है, गाड़ी मेरा बिल्कुल स्टार्ट है। और ये मैं आपको बाहर से भी एक बार दिखाता हूँ, ताकि आपको मतलब ये पूरा सिस्टम जो है समझ में आए। बोनेट खोल। एक्सीलरेशन कर दो। ये देखिए मेरा ये इंजन घूम रहा है, ये आप यहाँ से पता कर सकते हैं इजीली। और अभी गाड़ी में जो प्रॉब्लम हो रहा है, देखिए आरपीएम मीटर सही से काम नहीं कर रहा है। ठीक है, ओके, तो प्रॉब्लम आपको ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अच्छा एक बार हाई एक्सीलरेशन करके देखो तो कि कितना जा रहा है। तो अभी तो आरपीएम मीटर ठीक है, ठीक है, छोड़ दो। ओके, तो प्रॉब्लम मैंने आपको दिखा दिया कि ये प्रॉब्लम हो रहा है। अच्छा गाड़ी एक बार बंद करो, फिर से एक बार स्टार्ट मारो तो देखो स्टार्ट हो रहा है। फिर बंद करो, फिर स्टार्ट करो। ठीक है, तो इसको डायग्नोस करते हैं क्या प्रॉब्लम हमको लगता है। देखिए कि ये आरपीएम मीटर जो काम नहीं कर रहा है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट हो रहा है। वैसे तो ये जो प्रॉब्लम है, ये होने की मेन रीज़न देखिए यहाँ पे जो आरपीएम मीटर शो करेगा, एक तो फिर से स्टार्ट हो गया शो करना। तो ये आरपीएम मीटर ऐसे प्रॉब्लम होने की तो 2 रीज़न हो सकता है। एक तो आरपीएम मीटर का फॉल्ट है, मतलब ये क्लस्टर मीटर जो है इसका फॉल्ट है, या फिर मेरा जो सीकेपी सेंसर का रीडिंग है वो सही से सिग्नल पास आउट नहीं हो रहा है। तो इसको चेक करने के बाद मैं आपको ये कंफर्म कर पाऊंगा कि गाड़ी में जो प्रॉब्लम है वो एक्चुअली क्या है या नहीं है। तो दोस्तों इस तरह का जो इंटरमीडिएट प्रॉब्लम है, समटाइम होने वाला प्रॉब्लम मेनली खास करके, तो इस केस में डायग्नोसिस करना कभी कभी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो इस केस में जैसे कि मुझे इस गाड़ी में मिल रहा है, कभी कभी प्रॉब्लम हो रहा है और ज़्यादातर टाइम प्रॉब्लम नहीं मिल रहा है। तो इसमें आपको कैसे डायग्नोसिस करना है, अभी जो मैं कर रहा हूँ इसकी जो लाइन है, एक तो देखिए ये जो प्रॉब्लम हो रहा है, एक अगर आपकी गाड़ी की जो वायरिंग हार्नेस है उसमें शॉर्ट सर्किट है तो तभी ये प्रॉब्लम होगा, या फिर जो सीकेपी सेंसर है मेनली वो सीकेपी सेंसर खराब होने की वजह से भी इस तरह का प्रॉब्लम होता है। तो पहले मैं इस गाड़ी का जो वायरिंग हार्नेस की 2 लाइन है सीकेपी सेंसर की, उसको चेक कर लेता हूँ कि इसकी जो नॉर्मली वोल्टेज रहना चाहिए वो सही से आ रहा कि नहीं। और ये लाइन चेक करने के लिए आपको एक चीज़ देखिए, पहले गाड़ी का इग्निशन जो है उसको ऑफ कर देना ज़रूरी है। और इग्निशन ऑफ कंडीशन में यहाँ पे सीकेपी सेंसर का जो वायरिंग है, ये सीकेपी सेंसर का जो मेन वायरिंग है इसको खोल देना है। और इस कंडीशन में इग्निशन स्विच को आपको ऑन करना है। पहले इग्निशन ऑफ कंडीशन में ये वायरिंग खोलना है, उसके बाद इग्निशन स्विच को ऑन करना है। तो अभी मेरा इग्निशन स्विच ऑन है और ये इंडक्टिव टाइप सेंसर है। तो ये इंडक्टिव टाइप सेंसर में आपको जो 2 पिन रहेगा, इसमें 2.5 वोल्ट के आसपास कुछ मिलेगा। नॉर्मली 2.4 से लेके 2.6 वोल्ट तक आता है। तो इसमें मैं अभी इग्निशन स्विच ऑन कंडीशन में
ये देखिए मेरा 2.38 शो कर रहा है, जो लगभग सही है। और दूसरा जो पिन है, इसमें नॉर्मली एक सेंसर सिग्नल और एक सेंसर का ग्राउंड होता है, और इसमें अलग से कोई पावर नहीं लगता। तो ये देखिए 2.38, तो मेरा दोनों पिन में ये वोल्टेज बिल्कुल सही से शो कर रहा है। अब सीकेपी सेंसर का फॉल्ट में देखिए ऐसा भी होता है कि आप अगर रेजिस्टेंस चेक करेंगे तो आपको मिल जाएगा, लेकिन इस तरह का जो प्रॉब्लम है समटाइम प्रॉब्लम, तो इसमें आपको सही से रेजिस्टेंस चेक करेंगे तो मे बी पॉसिबल कि नहीं मिलेगा सही से। तो इस कंडीशन में आपको मैं एक बार दिखाने की कोशिश करता हूँ इसकी जो रेजिस्टेंस है। तो अभी ये गाड़ी का जो सीकेपी सेंसर है इसको खोलेंगे और खोल के देखेंगे। और मैंने यहाँ पे ऑलरेडी ये पिन जो है इसको लगा के रख दिया ताकि मेरा ये जो वोल्टेज वगैरह है ये सब पीछे से चेक हो पाए। लेकिन पहले सीकेपी सेंसर का क्या कंडीशन है उसको एक बार देखेंगे, क्योंकि इससे पहले मेरा एक वीडियो में ये दिखे थे कि ये ढीला रहने के कारण प्रॉब्लम हुआ था। तो अभी फ़िलहाल इस भी गाड़ी में तो ये प्रॉब्लम नहीं है। अभी इसका जो रेजिस्टेंस है ये सेंसर को खोलने के बाद हमको पता चलेगा, ये रेजिस्टेंस इसका चेक करेंगे। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक मज़े की बात देखिए दिखाता हूँ। तो मेरा गाड़ी अभी बिल्कुल बंद है, गाड़ी स्टार्ट करो। गाड़ी मेरा स्टार्ट हो गया है, लेकिन थोड़ा सा लॉन्ग क्रैंकिंग लिया। और इस कंडीशन में मैंने ऑलरेडी सीकेपी सेंसर को टेस्ट करने के लिए ये बाहर खोल के रखा हूँ। और इसकी जो कनेक्शन है ये आप देख सकते हैं, ये रहा इसकी कनेक्शन। इंजन मेरा अभी भी स्टार्ट है और ये पुली से भी आपको अंदाज़ा हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी जो कनेक्शन है ये आप देख सकते हैं। और मैं नीचे से आपको एक बार क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये मेरा सीकेपी सेंसर अभी खुला हुआ है और ये इसकी जैक है। गाड़ी बंद कर दो, फिर से स्टार्ट करो, ठीक है। तो इस तरह का कंडीशन में भी ये देखिए आरपीएम मीटर काम नहीं कर रहा है। तो अभी ये सीकेपी सेंसर का जो रेजिस्टेंस है उसको एक बार चेक करेंगे। वैसे अभी तो गाड़ी स्टार्ट हो रहा है, तो इसको रेजिस्टेंस चेक करके एक बार देखते हैं कि कितना क्या दिखाता है, इसमें क्या शो कर रहा है। वैसे अभी मैं इसको 200 के में रखा हूँ। रेजिस्टेंस आपको जब भी चेक करना है तो थोड़ा सा हाई से लेके तब जाके लो में चेक करना है। तो अभी यहाँ पे 0.8 दिखा रहा है। अभी मैं इसको 20 के में ही रखा। अब इसकी जो रेजिस्टेंस है 0.94 दिखा रहा है। तो एक मैग्नेट थोड़ा रेंज इसमें टच करो। ये देखिए जैसे ही रेंज को हम इसके सामने लेके जा रहा है, क्योंकि इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड रिलीज हो रहा है, तो इसके लिए ये रेजिस्टेंस थोड़ा सा हाई दिखा रहा है। फिर से करो, फिर से करो। तो ये सेंसर अभी फ़िलहाल मेरा सही से काम कर रहा है, लेकिन ये जो प्रॉब्लम है ये डाउट मेरा इसी की वजह से होता है। अब गाड़ी की जो लाइन है वो लाइन को भी एक बार चेक करेंगे। और इस तरह का जो प्रॉब्लम है ये नॉर्मली क्योंकि सीकेपी सेंसर से ही होता है, तो मैं अपना डाउट बेस पे एक सीकेपी सेंसर दूसरा लगा के भी चेक करूँगा। तो चलिए आगे देखते हैं गाड़ी का जो प्रॉब्लम है वो कहाँ तक जाके एंड होता है, क्योंकि समटाइम प्रॉब्लम है ये बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाता है। अभी जैसे कि गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो ऐसा नॉर्मल स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं और आपको आगे दिखाते हैं। तो दोस्तों इस गाड़ी को मैंने रोड टेस्ट करके अभी लेके आया और इसका जो किलोमीटर है इससे आपको पता चल जाएगा। तो गाड़ी का जो प्रॉब्लम था वो अभी शॉर्ट आउट हो गया है, मतलब कि सीकेपी सेंसर से ही प्रॉब्लम था और इसके वजह से ये पिकअप लो होना, बीच बीच में गाड़ी बंद होना या आरपीएम मीटर जो है वो शो नहीं करना, ये सारा प्रॉब्लम हो रहा था।
तो मैं एंड में आपको बताऊंगा कि कैसे ये शॉर्ट आउट हुआ। देखिए, एक तो सीकेबी सेंसर का रेजिस्टेंस चेक किया तो उसमें भी प्रॉब्लम मिला है, और जो वायरिंग साइड था उसका भी सारा वोल्टेज सही से आ रहा था। लेकिन और एक चीज़ जो मुझे हेल्प मिला है और जो मैं आपको शो नहीं कर पाया, वो ये कि जो स्कैनर है उस स्कैनर में शो कर रहा था कि जब जिस कंडीशन में मेरा ये प्रॉब्लम हो रहा था, तो इंजन स्पीड बोल के जो ऑप्शन है वो इंजन स्पीड मेरा 1200 आरपीएम शो कर रहा था। तो इस तरह का जो कंडीशन है, इसमें सीकेबी अगर आपका काम नहीं करेगा तो अभी का जो इंडक्टिव टच सेंसर है, पहले का ज़माने का जो सारा सीकेबी सेंसर था उसमें अगर सीकेबी सेंसर खराब होगा तो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होगा। लेकिन अभी का जो भी सारा सेंसर है, और खास करके जिसमें ये सीवीबीटी है, तो ये सीवीबीटी गाड़ी में आपका जो सीकेबी सेंसर है ये अगर कभी भी फेल हो जाता है तो ये फेल से मूड में सीएमटी सेंसर जो रहता है गाड़ी का कैम सेप्शन सेंसर, तो उस सेंसर से ये सेंस लेता है फेल से मूड में। तो उस कंडीशन में ये गाड़ी का जो आरपीएम है, मिनिमम आरपीएम 1200 के आसपास कुछ शो करेगा। तो आगे से अगर आपके पास भी इस तरह का कुछ प्रॉब्लम आता है कि इंजन का जो आरपीएम है ये 1200 आरपीएम के नीचे नहीं जा रहा है, तो इस केस में, या फिर गाड़ी में लॉन्ग क्रैंकिंग भी हो रहा है, तो आप इस तरह का प्रॉब्लम में ये सीकेबी सेंसर का जो डाउट है इसको चेक कर सकते हैं। तो मैं गाड़ी का प्रॉब्लम अभी सॉल्व करके नहीं दिखाया, तो चलिए वो एक बार दिखा देता हूँ। तो ये आरपीएम मीटर मेरा अभी बिल्कुल सही से काम कर रहा है, और जैसे कि आप देख ही सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे कहना चाहूँगा, वीडियो शायद 10 से 15 मिनट का ही होगा, लेकिन ये एक्चुअल में मुझे डायग्नोस करने में, क्योंकि इस तरह का इंटरमीडिएट जो प्रॉब्लम है, ये सब प्रॉब्लम जो समटाइम प्रॉब्लम है, इसमें डायग्नोसिस करना बहुत ही थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो ये मुझे श्योर होने में कम से कम 3.5 से 4 घंटे के आसपास कुछ लग गया है, और जो कि बहुत ही ज़्यादा टाइम है। लेकिन क्या करूँ, क्योंकि कंसानी कुछ ऐसा था, समटाइम प्रॉब्लम थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में तो इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आए, और अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि मेरा वीडियो अभी उतनी ज़्यादा शेयर नहीं हो रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।